वेलकम गाइस। आज है हम उड़ीसा स्टेट के गंजाम जिला में स्थित बालकुमारी में, और बालकुमारी एक शक्तिपीठ है जो कि चिकिटी के नियर है। तो ये प्लेस बहुत ही ज़्यादा सुंदर है और इसके प्राकृतिक व्यूज़ बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। Yes, I know I'm crazy, crazy about you, crazy about you. I know I'm a flirt sometimes. I know I get drunk some nights. I know I get way too high. I just wanna live it up with you. I know that it might be tense. I know when you've had enough. It's just how I show my love. Now you can't live it up with you. यहाँ पे आने का सिर्फ 2 ही रास्ते हैं। पहला, आप 1240 स्टेप्स का सीढ़ियाँ ले सकते हैं, या फिर अगर आप बाइक्स के शौकीन हैं तो यहाँ पे ज़रूर आइए, क्योंकि यहाँ पे बाइक्स चलाने का मज़ा ही कुछ और है। और कैब, ऑटो वगैरह भी आप बुक कर सकते हैं। आपके कन्वीनियंस के हिसाब से आप यहाँ पे आइए। माँ बालकुमारी जी के मंदिर को चिकिटी के राजा ने बनाया था। ऐसा माना जाता है कि उस समय पे जो चिकिटी के राजा थे वो जब इसी पहाड़ पर घूमने फिरने आए थे, तभी उन्हें एक सुंदर घने केसों वाली एक लड़की मिली थी। उसको देख के वो जब उसके पास गए तो वो गायब सी हो गई। लेकिन उसके दूसरे ही दिन उनको एक ड्रीम आया, जिससे कि उनको पता चला कि वो बालकुमारी देवी जी थी। तो इसीलिए उनका मूर्ति यहाँ पे स्थापन किया गया है। ये था माँ बालकुमारी देवी जी का पूरा हिस्ट्री। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड प्रेस द बेल आइकॉन। थैंक यू।